गाइस कैसे हो? आइस क्लोज रखनी है, आइस क्लोज करनी है। देख रहा ए भाई शुरू में खराब कर आइस क्लोज रखनी है। तुम दिमाग नहीं लगा कि दिमाग नहीं लगा, मुझे तो पता कि तुझे परेशान कर रही है, मुझे आके खुशी हुई है। यूजलेस हट सेंसलेस ठीक आ रही है बहुत देर एक्सरसाइज। दीदी मैं कट करके बासी ले रहा तो अच्छा तू बड़ा फिल्म स्टार, ओ माय गॉड तेरी बात टेक्निक सीखी होती है, इडियट से हाई की चीज होता है। क्या करते हैं? कुछ नहीं कर रहे, मैं तो वैसे टाइम पास कर एक्चुअल में आंखों बंद कर रही। जादू करे यार, मेरे को छींक आ रही है। खोल रही है बंद कर। क्या कर रही है, खाली कर रही है। छींक आ रही है हमारा। छीना है मेरे ऊपर। पागल हाँ? पागल है। ये दीदी ये होता है मैंने रेडी हुआ। बट इसको गुलाब जल डाली। मैं गुलाब वो पीने लगी ना, गुलाब का पीती हूँ। छींक तेरे ऊपर आई है क्या? तुझे नहीं पता किस Sorry, तरह जीका। जीवन मन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जीवन मन। यार तो ऐसे क्यों कर रहा है? इधर आप नहीं छीकूंगी, देख नहीं छीकूंगी। गाइस एक बात बताओ, मैंने क्या कहते, मैं तो इधर मुंह करके ब्लॉग भी देख लेना तो इधर कैसी आई थी हमारे लड़के पर? हमें नहीं पता, केस कर दे। मैं लड़ूंगी केस। रूप तो पिया था। मेरे को और टेस्ट सारे बताए जीत पर। पता है मेरे को ठंड लग गई है यार, घूमने चले। मेरे को ठंड लग गई है। देसी का कह रहा था। चाय अरे तू जादू तो दिखा दे इसको। जुकाम लग गया है क्या? हाँ जादू दिखा इसको। ऐसे अबे ऐसे कैमरे में तो आ जा, कोई बात नहीं मेरे साथ। फिर मैं अपने फेस काट तो खेला अपनी शक्ल के साथ। मैं दिखाऊंगी ना, मेरा भाई भी है। स्मार्ट तू इसका जादू दिखा पहले, तू इसको पहले जादू दिखा। अभी तो दिखा रही थी, देखा भी वीडियो में चीख आ रही है। यार मेरे तो ठीक है, बहुत ज्यादा आ रही। आपने कुछ छुपा रखा। राइस वाटर लगा। पहले वाला रियल था भाई।